Hello students, welcome to the online class of DLED English 4th semester. I am Shipra Singh, lecturer SCERT. Today in this class I will deal with structural classification of sentences. Aaj hum is class mein structural classification of sentences ke bare mein padhenge. Now structurally a sentence can be divided into three categories. Sentence ko three categories mein divide kiya ja sakta hai structurally. One is simple sentence, second is compound sentence and the third is complex sentence. Simple sentence, compound sentence and complex sentence. Now first we should know what a simple sentence. Simple sentence has only one finite verb. Simple sentence wo sentence hota hai jisme keval ek finite verb hoti hai. Now we will move on to compound sentence. Compound sentence joins two independent clause with coordinators like as, but, or semicolon. Then third we will move on to complex sentence. Complex sentence has one independent clause and to one or more dependent clause. For example, every teacher knows that Ram is a dull boy. Every teacher knows, this is independent clause. Every teacher knows is a independent clause. That Ram is a dull boy. That Ram is a dull boy is dependent on the first part of the sentence. देखिए, sentence होता है उसको हम तीन categories में divide कर सकते हैं. पहला है simple sentence, दूसरा है compound sentence और तीसरा है complex sentence. Simple sentence जो होता है उसमें केवल एक finite verb होती है. इसके बारे में अभी details से हम discuss करेंगे. Second is compound sentence. Compound sentence जो होते हैं वो दो independent clauses को join करते हैं coordinators के through. दो इंडिपेंडेंट क्लॉज जो अपना फुल मीनिंग कंटेन करते हैं और वो कोऑर्डिनेटर्स हो सकते हैं एंड बट और एल्स और सेमी कॉलन एसेट्रा. देन देर इज कॉम्प्लेक्स सेंटेंस. जो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है उसमें एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है और एक या एक से अधिक डिपेंडेंट क्लॉज होती है जो कि उस इंडिपेंडेंट क्लॉज के ऊपर आश्रित होती है. इस लेक्चर में हम सिंपल सेंटेंस पे फोकस करेंगे और जानेंगे सिंपल सेंटेंस क्या होता है. देखिए, मैंने जैसे बताया कि सिंपल सेंटेंस में केवल एक फाइनाइट वर्ब होता है. सेंटेंस होता है उसमें केवल एक फाइनाइट वर्ब होता है. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाट इज फाइनाइट वर्ब. ये क्वेश्चन अब उठता है कि फाइनाइट वर्ब होता क्या है. फाइनाइट वर्ब वो वर्ब होता है जो टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता है. देन चेंजेस अकॉर्डिंग टू पर्सन. एंड चेंजेस अकॉर्डिंग टू नंबर. सिंपल सेंटेंस वो सेंटेंस होता है जिसमें एक फाइनाइट वर्ब होता है. ये चीज आपको मेमोराइज करनी है. जिसमें एक फाइनाइट वर्ब होता है वो सिंपल सेंटेंस होता है. और फाइनाइट वर्ब हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे उसके मैं आपको मेथड बताती हूँ. पहला है हम उसको टेंस के अकॉर्डिंग. जो फाइनाइट वर्ब होता है वो टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता है. टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता है, पर्सन रिकॉर्डिंग चेंज होता है एंड नंबर की रिकॉर्डिंग चेंज होता है. टेंस मींस पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस एंड फ्यूचर टेंस. पर्सन फर्स्ट पर्सन, सेकेंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन. A number, singular and plural. Simple sentence tense recording change होता है. Means अगर past tense होगा तो जो simple sentence जो finite verb होगा वो change हो जाएगा. अगर present tense होगा तो finite verb change होगा. Future होगा तो finite verb change हो जाएगा. First person के साथ finite verb change होता है, second person के साथ finite verb change होता है और third person के साथ finite verb change होता है.
देन सिंगुलर के साथ फाइनाइट वर्ब चेंज होता है और प्लूरल के साथ फाइनाइट वर्ब चेंज होता है। अब हम इसको एग्जांपल्स के थ्रू समझेंगे। एक एग्जांपल लेके समझते हैं। आई हिंदी हिंदी एवरी डे। आई स्टडी हिंदी एवरी डे। सेकेंड सेंटेंस आई स्टडी हिंदी यस्टरडे। Now the third sentence is I will study Hindi tomorrow. Now there are three sentences. I study Hindi every day. I study Hindi yesterday. And I will study Hindi tomorrow. Now these are tenses. Every day, yesterday, and tomorrow. Now there is verb study. Study is changing according to tense. Here it is study. मैं हर दिन हिंदी पढ़ता हूँ, तो जो स्टडी है जो वर्ब है वो एज इट इज है। देन आई स्टडीड हिंदी यस्टरडे, कल मैंने हिंदी पढ़ी थी। तो ये पास्ट टेंस की बात हो रही है, क्योंकि पास्ट टेंस की बात हो रही है तो देखिए यहाँ पे फाइनाइट वर्ब चेंज हो गया, स्टडी की जगह स्टडीड हो गया। अब आई विल स्टडी हिंदी टुमारो, मैं हिंदी कल पढ़ूंगी। तो यहाँ टुमारो, टुमारो मीन्स हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, फ्यूचर की बात कर रहे हैं, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर फाइनाइट वर्ब चेंज हो गया है। ये है टेंसेस और ये है आपका फाइनाइट वर्ब। आई स्टडी हिंदी एवरी डे, मैं हर दिन हिंदी पढ़ता हूँ, उसके अकॉर्डिंग ये फाइनाइट वर्ब स्टडी है। आई स्टडी हिंदी यस्टरडे, मैंने कल हिंदी पढ़ी थी, क्योंकि पास्ट टेंस में है तो देखिए फाइनाइट वर्ब चेंज हो गया। आई विल स्टडी हिंदी टुमारो, मैं कल हिंदी पढ़ूंगी, ये फ्यूचर टेंस में है तो देखिए उसके अकॉर्डिंग फाइनाइट वर्ब चेंज हो गया। तो जो मैंने फर्स्ट थिंग बताई थी कि फाइनाइट वर्ब टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता है, ये एक आइडेंटिफिकेशन है फाइनाइट वर्ब का। नाउ अब हम ये देखेंगे कि फाइनाइट वर्ब कैसे पर्सन के अकॉर्डिंग चेंज होता है। या हम ये देखते हैं, पहले हम ये देख लेते हैं कि किस तरह से इनफाइनाइट वर्ब टेंसेस के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होता है। आई हिंदी my communication. I study Hindi to get good marks. Next is I will study Hindi to become a Hindi teacher.
यहाँ पे थ्री सेंटेंसेस हैं जहाँ पे फाइनाइट वर्ड स्टडी स्टडीड एंड विल स्टडी, ये प्रेजेंट में है, ये पास्ट में है, ये फ्यूचर में है। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक और वर्ब है टू इम्प्रूव, यहाँ पर आप देख रहे हैं एक और वर्ब है टू गेट, यहाँ पर आप देख रहे हैं एक और वर्ब है टू बिकम। अब आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कौन सा फाइनाइट वर्ब है कौन सा इनफाइनाइट वर्ब है? फाइनाइट वर्ब मैंने बताया था टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता है, तो ये देखिए क्योंकि इसमें टेंसेस ऑलरेडी है, ये स्टडी प्रेजेंट टेंस को डिनोट कर रहा है, ये पास्ट टेंस को डिनोट कर रहा है, विल स्टडी फ्यूचर टेंस को डिनोट कर रहा है। आई विल स्टडी हिंदी टू इम्प्रूव माय कम्युनिकेशन। अब देखिए यहाँ पे इम्प्रूव चेंज नहीं हो रहा है, स्टडीड के साथ भी यहाँ पे देखिए टू गेट, विल स्टडी के साथ टू बिकम, सब देखिए फर्स्ट फॉर्म में ही है। तो ये हो जाएगा इनफाइनाइट वर्ब और ये हो जाएगा फाइनाइट वर्ब। तो अगर कोई ये पूछेगा कि ये आपका सिंपल सेंटेंस है कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, आपका आंसर होगा ये सिंपल सेंटेंस है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे केवल एक फाइनाइट वर्ब है और जो आपको इम्प्रूव दिख रहा है फाइनाइट वर्ब नहीं है, ये इन्फिनेटिव है, इससे पहले टू लगा है। प्लस आप ये भी देख रहे हैं कि ये जो इन्फिनेटिव है या जो इनफाइनाइट वर्ब है ये टेंस के साथ चेंज नहीं हो रहे हैं। इम्प्रूव इम्प्रूव है, इम्प्रूव नहीं हुआ, गेट का गॉट नहीं हुआ, बिकम का बिकेम नहीं हुआ। नाउ अब हम ये देखेंगे कि सिंपल फाइनाइट वर्ब किस तरह पर्सन के साथ चेंज होते हैं। I eat bananas. He eats banana. They eat banana. You eat banana. Simple sentence. में वो होता है जिसमें एक फाइनाइट वर्ब होता है, फाइनाइट वर्ब वो होता है जो टेंस के साथ चेंज होता है, पर्सन के साथ चेंज होता है और नंबर के साथ। टेंस के साथ चेंज कैसे होता है वो देख चुके हैं, अब हम ये देखेंगे कि वो पर्सन के साथ कैसे चेंज होता है। यहाँ पर पर्सन ये है, फर्स्ट पर्सन आई, थर्ड पर्सन ही, दे, थर्ड पर्सन यू, सेकेंड पर्सन। इसके साथ देखिए यहाँ पे फाइनाइट वर्ब ये है, आई के साथ ईट, ही के साथ ईट, दे के साथ ईट, एंड यू के साथ ईट। देखिए फाइनाइट वर्ब जो है वो पर्सन के साथ ही आप देख रहे हैं चेंज हो रहा है। अब हम ये देखेंगे कि फाइनाइट वर्ब किस तरह पर्सन के साथ चेंज, जो इनफाइनाइट वर्ब होता है वो पर्सन के साथ चेंज नहीं होता है। आई ईट बनाना टू गेन वेट, He eats banana to build his body. They eat banana to get energy. इस तरह से हम आगे भी बना सकते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पे I eat banana to gain weight। यहाँ पर हमें कितने वर्ब दिख रहे हैं, एक तो eat है, दूसरा to gain। He eats banana to build. They eat banana to get. ये finite verb है क्योंकि ये person के साथ change हो रहे हैं, लेकिन ये finite verb नहीं है क्योंकि person के साथ change नहीं हो रहे हैं। I के साथ भी to gain first form, he के साथ भी to build first form, और they के साथ भी same to get। तो देखिए इनफाइनाइट वर्ब जो है वो पर्सन के साथ चेंज नहीं हो रहा है। तो अगर आपसे कोई पूछे ये सिंपल सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस है, तो आप सिंपली देखेंगे कि वहां पे कितने फाइनाइट वर्ब है। यहाँ पे जिसको नहीं पता होगा, जो अननोन होगा, वो कहेगा यहाँ पे दो है, एक तो गेन है, एक ईच है। लेकिन ये गेन फाइनाइट वर्ब नहीं है क्योंकि इससे पहले टू लगा है तो इनफिनिटिव हो गया। दूसरी बात, ये पर्सन के साथ ही चेंज नहीं हो रहा है। तो जो इनफाइनाइट वर्ब होते हैं वो पर्सन के साथ
चेंज हो जाते हैं। अब हम ये देखेंगे कि किस तरह से जो फाइनाइट वर्ब होते हैं वो नंबर्स के साथ भी चेंज होते हैं। Mango is sweet. Mango is sweet. Mangoes are sweet. देखिए यहाँ सिंगुलर है मैंगो तो इसके साथ फाइनाइट वर्ब इज है तो ये इज हो गया। मैंगोज है तो फाइनाइट वर्ब आर, ठीक है। तो जो फाइनाइट वर्ब है ये पर्सन सिंगुलर है तो चेंज हो गया, प्लूरल है तो चेंज हो गया। अगर हम इसके आगे लिखते हैं मैंगो इज स्वीट टू ईट, मैंगोज आर स्वीट टू ईट, यहाँ पर भी देखिए दो वर्ब आ गए, एक इज और ईट, टू ईट आर टू ईट, लेकिन ये फाइनाइट वर्ब नहीं है क्योंकि देखिए इसके। सबसे पहले नए वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। इसके साथ पर्सन ये सिंगुलर नंबर ही प्लूरल नंबर के साथ चेंज नहीं हो रहे हैं। ये इंफिनिटिव है, इंफिनिटिव का पहला पहचान ये है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगा है। प्लस आप ये भी देख सकते हैं कि इसके साथ चेंज नहीं हो रहा है बल्कि जो फाइनाइट वर्ब है वो इसके साथ नंबर्स के साथ सिंगुलर प्लूरल के साथ उसमें चेंजेस आ रहे हैं, इनफाइनाइट वर्ब में चेंजेस नहीं आते हैं। अभी हमने देखा कि सेंटेंस जो होते हैं उनको स्ट्रक्चरली तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, सिंपल कॉम्प्लेक्स एंड कंपाउंड। सिंपल सेंटेंस जिसमें वन फाइनाइट वर्ब होता है, फाइनाइट वर्ब वो होता है जो टेंस के साथ पर्सन के साथ और नंबर के साथ चेंज हो जाता है। कंपाउंड सेंटेंस वो सेंटेंस होते हैं जिसमें दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस होती हैं जो कि कोऑर्डिनेटर्स के साथ जुड़ी होती हैं, और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस वो सेंटेंस होते हैं जिसमें एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है और उसके साथ एक या एक से अधिक डिपेंडेंट क्लॉज होती है। अब हम देखेंगे कि नॉन फाइनाइट वर्ब्स क्या होते हैं। देखिए नॉन फाइनाइट, जैसे फाइनाइट वर्ब मैंने बताया टेंस के साथ चेंज होते हैं, नंबर के साथ चेंज होते हैं और पर्सन के साथ चेंज होते हैं, लेकिन जो नॉन फाइनाइट वर्ब होते हैं वो इन तीनों के साथ चेंज नहीं होते हैं। तो ये नॉन फाइनाइट वर्ब को याद करने का तरीका है कि इन तीनों के साथ जो वर्ब चेंज नहीं होंगे वो नॉन फाइनाइट होंगे, और ये जो नॉन फाइनाइट वर्ब होते हैं ये वर्ब की तरह काम नहीं करते हैं, ये एडजेक्टिव की तरह एडवर्ब एंड नाउन, ये नॉन फाइनाइट वर्ब होते वर्ब है लेकिन वर्ब की तरह वर्ब ना करके एडजेक्टिव एडवर्ब और नाउन की तरह वर्ब करते हैं। अब नॉन फाइनाइट कितने तरह के होते हैं, नॉन फाइनाइट जो है वो तीन तरह के होते हैं। फर्स्ट इज इंफिनिटिव, सेकेंड इज जेरंड, एंड थर्ड इज पार्टिसिपेंट। इन्फिनिटिव, जेरंड और पार्टिसिपल इन तीनों को नॉन फाइनाइट्स कहते हैं। इन्फिनिटिव होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आई एन जी, जैसे गो प्लस आई एन जी गोइंग, वर्ब प्लस आई एन जी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आई एन जी से पहले टू लगता है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आई एन जी, गो प्लस आई एन जी गोइंग से पहले टू लगेगा। जो
फर्स्ट फॉर्म है उससे पहले टू लगेगा. ओके वर्ब की जो फर्स्ट जैसे गो है ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, रन है ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, एंड सी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है. इससे पहले आप क्या लगा देंगे टू, टू गो टू रन टू सी, ये इंफिनिटिव हो जाएगा. ओके नाउ वी विल मूव ऑन टू चिरन. चिरन क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी. फॉर एग्जांपल स्विम, स्विम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है जिसके आगे हम आईएनजी लगा देंगे, तो ये हो जाएगा स्विमिंग. वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी स्विमिंग. जो जीरेंट होता है ये वर्बल नाउन होता है. जीरेंट जो होता है ये वर्बल नाउन होता है, इसे कहने का ये मतलब है ये एक तरह का नाउन, ये एक तरह का वर्ब होता है जो नाउन की तरह काम करता है. वर्ब की फर्स्ट फॉर्म फॉर्म प्लस आईएनजी स्विमिंग. स्विमिंग इज माय हॉबी. एग्जांपल स्विमिंग is a good exercise. Swimming is a good exercise. यहाँ पर swimming जो है ये verb की तरह काम ना करके noun की तरह काम कर रहा है, तो इसलिए gerund को verbal noun कहते हैं. Participle जो है ये होता है verbal adjective. पार्टिसिपल होता है ये वर्बल एडजेक्टिव होता है, ये एक तरह का वर्ब होता है जो एडजेक्टिव की तरह काम करता है. जिरेंट वर्ब होता है जो नाउन की तरह काम करता है, पार्टिसिपल एक तरह का वर्ब होता है जो एडजेक्टिव की तरह काम करता है. अब हम देखेंगे कि पार्टिसिपल को थोड़ा डिटेल में लिखते हैं. पार्टिसिपल को फर्दर तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, प्रेजेंट, प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल एंड परफेक्ट पार्टिसिपल. प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल एंड परफेक्ट पार्टिसिपल. परफेक्ट अगर हम प्रेजेंट पार्टिसिपल देखते हैं तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है प्लस आई एन जी. एग्जाम्पल आई लव डांसिंग डॉल, आई लव डांसिंग डॉल. ओके यहां पे देखिए ये जो डांसिंग है ये क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल. डांसिंग है ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, डांस प्लस आई एन जी वर्ब की वर्ब प्लस इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म डांस प्लस आईएनजी डांसिंग डॉल. जैसे मैंने बताया था जो पार्टिसिपल होता है ये वर्बल एडजेक्टिव होता है. अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे डांसिंग क्या कर रहा है, डॉल की को डॉल की विशेषता बता रहा है, कैसी डॉल, उसकी उसकी क्वालिटी बता रहा है, कैसी डॉल, डांसिंग डॉल. तो यहाँ पर ये वर्ब की तरह काम, डांसिंग यहाँ पे वर्ब की तरह काम ना करके एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, डॉल को क्वालिफाई कर रहा है, किस तरह की डॉल, डांसिंग डॉल. तो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, आई लव डांसिंग डॉल. पास्ट पार्टिसिपल होता है वर्ब की थर्ड फॉर्म, विंडो. अब यहां पर भी आप देखिए यहां पे क्या ब्रोकन वर्ब की तरह काम कर रहा है, क्या ब्रोकन वर्ब की तरह काम कर रहा है, नहीं, यहां पर भी ब्रोकन एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, वो विंडो की क्वालिटी बता रहा है, कैसी विंडो, ब्रोकन विंडो. तो यहां पर भी पार्टिसिपल वर्बल एडजेक्टिव, इसीलिए कहा जाता है कि एक तरह का वर्ब होता है जो कि एडजेक्टिव की तरह काम करता है. तो ब्रोकन विंडो अगर हम देखते हैं सॉ ब्रोकन विंडो, यहाँ पे ब्रोकन हो जाएगा पास्ट पार्टिसिपल. परफेक्ट पार्टिसिपल,
परफेक्ट पार्टिसिपल हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब. Yeah, having been plus third form of verb. Yeah, being plus third form of verb. ये जो having plus third form of verb है ये active participle की तरह काम करता है. और एक्टिव की तरह काम करता है, कहने का मतलब ये है कि सब्जेक्ट जो होता है वो खुद काम कर रहा होता है और इसमें ये जो दो होते हैं ये पैसिव की तरह वर्क करते हैं. काम कोई और कर रहा होता है उसका इफेक्ट सब्जेक्ट पे पड़ता है. तो हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म ये जब यूज करते हैं तो एक्टिव फॉर्म में, एक्टिव पार्टिसिपल की फॉर्म में यूज करते हैं. और जब ये हैविंग बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म ये पैसिव यूज होता है इसका, और बीइंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म ये भी इसका पैसिव यूज होता है. एक्टिव यूज मैंने बताया है कि सब्जेक्ट खुद कोई काम कर रहा होता है, पैसिव किसी और के काम का प्रभाव सब्जेक्ट पे पड़ता है. हम कुछ एग्जांपल्स देखेंगे. आगे Met you, he called me. The second example देखते हैं. Having finished my work, I relaxed. यहाँ पे मुझे बुलाया. Having finished my work, अपना काम करने के बाद I relaxed, मैंने रिलैक्स किया. अब यहाँ पे सब्जेक्ट जो है खुद काम कर रहा है. अब हम इसका पैसिव यूज देखते हैं. Having been defeated, he fled us. Having been defeated, he fled away. यहां पर सब्जेक्ट खुद काम नहीं कर रहा है, किसी और के काम का प्रभाव सब्जेक्ट के ऊपर पड़ रहा है. तो ये जो है पार्टिसिपल का पैसिव यूज है और ये जो पार्टिसिपल का है ये एक्टिव. अब हम देखेंगे, अब हम कुछ सेंटेंसेस को आइडेंटिफाई करेंगे कि वो एक्ट, कि वो पैसिव है, कि वो कॉम्प्लेक्स है, सिंपल है या कंपाउंड है. जैसे शी लाइक्स टू प्ले हॉकी. शी लाइक्स टू प्ले हॉकी. अब यहां पे आपको कितने वर्ब दिखते हैं, शी लाइक्स और टू प्ले. शी लाइक्स टू प्ले हॉकी, ये क्या सिंपल सेंटेंस है या कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है या कंपाउंड सेंटेंस है, इसको जानने के लिए हम देखेंगे इसमें फाइनाइट वर्ब कितने हैं. देखिए इसमें फाइनाइट वर्ब एक है लाइक्स, टू प्ले क्या हो जाएगा इनफिनिटिव. तो ये कौन सा सेंटेंस हुआ, ये सिंपल सेंटेंस हुआ. अब ये सिंपल सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस है, ये जानने के लिए हम देखेंगे कि यहाँ पे कितने फाइनाइट वर्ब हैं. तो एक तो हमें ये नजर आ रहा है सी, दूसरा वर्ब नजर आ रहा है रैन. फिर हम क्वेश्चन करेंगे कि क्या सीन फाइनाइट वर्ब है या नहीं, या रैन फाइनाइट वर्ब है या नहीं.
यहाँ पर सिर्फ ये सिंपल सेंटेंस है। सिंपल सेंटेंस इसलिए है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक फाइनाइट वर्ब है जो कि है रैम। ये जो सी है ये पार्टिसिपल है, तो हम इसको कहेंगे सिंपल सेंटेंस। Smoking is injurious to health. यहाँ पर अब हम देखेंगे कि कितने finite verb हैं। पहले तो हम ये जानेंगे कि simple है, complex है, compound है। Smoking is injurious to health. तो यहाँ पर smoking is injurious to health. यहाँ पर smoking क्या हो जाएगा? Smoking gerund है। तो बचा कितना? सिर्फ एक finite verb, that is. तो ये हो जाएगा simple sentence. इसी तरह से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कई सारे आपको सेंटेंस दिए हो, सिंपल सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, आप आइडेंटिफाई कर लेंगे कि ये सेंटेंस सिंपल सेंटेंस है बाय नोइंग वेदर देयर इज वन फाइनाइट वर्ब और मोर देन वन फाइनाइट वर्ब और दैट मे बी इंफिनिटिव, जेरंड और पार्टिसिपल। इसी तरह से हम इंटरचेंज ऑफ सिंपल सेंटेंस इंटू कंपाउंड सेंटेंस एंड इंटरचेंज ऑफ कंपाउंड सेंटेंस इंटू सिंपल सेंटेंस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस ये भी कर सकते हैं। जैसे ये कंपाउंड सेंटेंस को हम सिंपल सेंटेंस में करते हैं, द सन रोज एंड द फार्मर्स बिगन टू प्लो देयर फील्ड। The sun rose and farmers began to plow their fields. ये कौन सा सेंटेंस है? ये कंपाउंड सेंटेंस है क्योंकि यहाँ पे एड एंड लगा हुआ है कोऑर्डिनेटर। अब आपको इस कंपाउंड सेंटेंस को सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करना है, तो आप कैसे करेंगे? आप कुछ ऐसी टेक्निक लगाएंगे कि इसमें से हम क्या कर दें, सिर्फ एक फाइनाइट वर्ब में आए जिससे वो सिंपल सेंटेंस में आ जाएगा। हो जाएगा द सन हैविंग राइजन द फार्मर्स बिगन टू प्लॉ। The sun having risen, the farmers began to plow their fields. ये compound sentence था, अब आपने इसको simple sentence में convert कर दिया। कैसे? केवल इसमें हमने क्या किया? केवल एक finite verb लगा दिया। यहाँ पे देखिए more than one verb है। इस वाले sentence में verb एक से ज्यादा है, इसलिए simple finite। इसमें जो फाइनाइट वर्ब है वो एक से ज्यादा है, ठीक है? द सन रोज, फार्मर्स बिगन टू प्लॉ देयर फील्ड्स। तो यहाँ पर देखिए जो वर्ब है, फाइनाइट वर्ब है, यहाँ पे एक से ज्यादा है, और यहाँ पर आप देखिए यहाँ पे केवल एक आपको फाइनाइट वर्ब मिलेगा जो कि है बिगन, ठीक है? द सन हैविंग राइजन, अब यहाँ पे राइजन देखने में लग रहा है कि ये क्या है, वर्ब है, लेकिन ये सन हैविंग राइजन क्या हो जाएगा? ये पार्टिसिपल हो जाएगा, परफेक्ट पार्टिसिपल। तो बचा कितना? केवल एक फाइनाइट वर्ब। तो ये आपने क्या किया? कंपाउंड सेंटेंस को सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट कर दिया। इस तरह से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि किस तरह की सिंपल, पहले तो आप ये प्रैक्टिस करिए कि किस तरह से आप सिंपल सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस को आइडेंटिफाई करेंगे। अपने नेक्स्ट क्लास में मैं कंपाउंड सेंटेंस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में फोकस करूंगी। इस क्लास में आपने ये जाना कि सिंपल सेंटेंस क्या होते हैं और किस तरह से आप उनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कंपाउंड सेंटेंस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस से। साथ ही आपको इसकी भी प्रैक्टिस करनी है कि किस तरह से आप कंपाउंड सेंटेंस को सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करें।
कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करें या सिंपल सेंटेंस को कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट करें। यहाँ पर आपको एक मैं होम असाइनमेंट देती हूँ कि आपको एक राइटअप लिखना है सिंपल सेंटेंस में, एग्जाम्पल्स के साथ उसको आपको पूरा एक्सप्लेन करना है। इस क्लास के इतना ही। आई होप यू ऑल हैव एंजॉयड दिस क्लास। थैंक यू। सबसे पहले नए वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।